And if you wake up early in the morning before the sun rises, and if you do your pranayama and asana at that time, I assure you, you will never fall sick. Immunity increases, strength increases, energy increases, vitality increases. But those who sleep when sun is up, their inner sun goes down. Inner sun means energy. मन में रजोगुण अधिक होगा तो ऐसा बंदा टिक के नहीं बैठ सकता ऐसे समझो अभी जैसे यहां हम सब बैठे हैं तो जो सात्विकी प्रधान है ना वो एकदम रीढ़ की हड्डी सीधी करके लगातार मुझको देखते हुए ठीक से मेरा एक एक शब्द आज सुन लेंगे जो रजोगुणी है वो हिलता ही रहेगा कभी ऐसे कभी इधर देखेगा कभी उधर देखेगा कभी यहां देखेगा कभी वहां देखेगा कभी देखेगा ये शैंडलर बड़ा अच्छा है कितने का आया होगा हां ये लाइट नहीं अच्छी अच्छा इसकी साड़ी अच्छी है ये कैसे कपड़े पहने हैं रजोगुणी आदमी क्या है उसका मन बंदर की तरह होता है द माइंड वुड बी लाइक अ मंकी इफ द माइंड इज रजोगुणी Too much activity, so they cannot sit still. They'll keep on moving. They'll keep on looking here and there and there and here and very disturbed. Not only they will be disturbed, they'll be disturbing somebody else also. Right? Aur rajoguni banda jyada time baith bhi nahi sakega. Wo uthke chala jayega. Banda rehna tikega kaise? Vaise bhi hum satsang insanon ke liye karte hain. Bandaron ke liye. पर जिसका मन बंदर की स्वभाव वाला होगा वो यहां नहीं बैठ सकेगा तीसरा है तमोगुण तमोगुण क्या है इनर्शिया जड़ता एंड इफ द पर्सन हैज टू मच ऑफ तमोगुणा ब्रिंग दैट पर्सन टू मंदिर ही विल सिट ऑन द फ्लोर एंड स्लीप ब्रिंग दैट पर्सन टू सत्संग ही विल स्लीप टेक दैट पर्सन इन अ कार ही विल सिट इन अ कार मुंह खुला मक्खी अंदर आवे जावे When I'm traveling, so there are, you know, places are so afar, and sometimes an hour and a half, and we, in one time, one of my disciple who was as a volunteer to do the service, would sit in the back seat. The moment car would stop, his mouth is open and he's sleeping. Then I made a game out of it. So whosoever is sitting with him, I said, just put some food in his mouth. Neend. Bhajan karne baithe to neend aave. Aur raat ko sone jaave, neend aave nahi. Kyun? Jo tamoguni man hota hai, usko chinta bahut hoti hai. दिन में गुस्सा आता है और रात को चिंता होती है और फिर चिंता करते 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 बीच में किसी टाइम पे आकर के जोर से जब नींद छाएगी फिर इस बंदे को कोई नहीं उठा सकता चाहे घर में आग लग जाए पर तमोगुणी को तुम सत्संग में पहली बात तो वो आ नहीं सकता है आ गया तो सो जाएगा रजोगुणी बंदा पहले तो आ नहीं सकता आ गया तो टिक के नहीं बैठेगा वो यही पूछेगा खाना कब मिलेगा खाना कब मिले लंगर कब है क्योंकि वो आया ही खाने रजोगुणी सत्संग सुनने थोड़ी आएगा यहां पर रजोगुणी आया है भोजन खाने वास्ते इज नथिंग टू डू विद ज्ञान विद विजडम विद गीता श्री कृष्ण इज नथिंग टू डू इज जस्ट लुकिंग फॉर फ्री फूड माय डार्लिंग डॉलर्स आर वेरी hard to earn. So if you get free food someplace, why not go there? Tamoguni, Rajoguni, Satoguni. Satvaguni is pure. Rajoguni is too much mental activity. Tamoguna is inertia, sleep, drowsiness, laziness. Now, because your mind is Satvaguni, hence your karma would be Satvaguni. See the beauty what Sri Krishna is giving. If your mind is rajoguni, then you would be too disturbed and frustrated and angry person.
And if you are a tamoguni, tamopradhan, the tamoguna is more prominent, then you are prone to laziness and sleep and would like not to do anything and sit on a sofa whole day with the remote in the hand and switching the channels and eating the food from the box. Even if it is 6 day old pizza, they love it. श्री कृष्ण कहते हैं तमोगुणी बंदा जो है वो पुराना ठंडा बासी खाना पसंद करेगा क्योंकि उसको अकल ही नहीं है. माफ करना, यहाँ जो काम करने वाले लोग हैं ना, वो चार चार दिन का खाना इकट्ठा ही बना के रखते फ्रिज में. हाथ खड़ा करो कितने ऐसा करते. चार दिन का इकट्ठा बनाया फिर वही गर्म कर करके खाते रहते हैं और इसी की वजह से आपको एलर्जीज और बीमारियाँ होती हैं. स्किन के रोग होते हैं, चमड़ी के रोग होते हैं, पाचन के दोष होते हैं. Our sages taught us, don't forget, eat fresh, eat organic, eat less. Don't stuff your mouth like a pig. Have some control. पर एक माता बोली गुलाब जाम घणो घणो मीठो लागे छे, खाए तो रुका ही नहीं जावे छे. कौन रुकेगा उसको? अक्कल अगर होगी तो रुकेगा ना. अब अकल किसको होगी? जो सात्विकी है. तो श्री कृष्ण कहते हैं जो सात्विकी मनुष्य है वो सात्विक कर्म करेगा. सात्विकी कर्म क्या है? सेवा, मैत्री, करुणा, दया, अहिंसा. ये जो सत्वगुणी व्यक्ति है उसके सहज से होगा. रजोगुणी है तो लड़ाई, गाली गलौज, काम करना और अपने अहंकार के लिए ही सब कुछ करता है. किसी को देता है तो भी पूछता है मेरा नाम लिखा बोर्ड पे, मेरा नाम अनाउंस किया, नहीं करो तो गुस्सा खा जाते हैं. तमोगुणी आलस है, नींद है, तो वो कुछ करके राजी नहीं होता. वो हमेशा ये सोचता है मेरी सेवा करे कोई तो बड़ी अच्छी बात है, हम तो किसी की नहीं कर सकते. रजोगुणी में क्रोध होता है इसलिए वो लड़ता रहता है, झगड़ता रहता है. तमोगुणी कहता है जी लड़के भी क्या फायदा, चुप करके बैठे रहो जो लड़े लड़े. हम पीछे से कुछ प्लानिंग बना के दे देते हैं कि हमारे लिए कोई लड़ ले. A sattviki person will always do great, beautiful actions from body, mind and speech. What is karma? Any activity from body, mind and your senses is called an action or is called a karma. So sattvikta comes in your body, in your mind and in your activities. When mind is sattvik, then you will have calm, stable, pure mind. Your senses will be sharp, bright, and your actions will be filled with love, servitude, compassion, friendship, respect, and absolute egoless. If your mind is rajasic, angry, egoistic, quarrelsome, frustrated, if your mind is tamasic, you will be depressed, ready to cry, anytime, ready to be gloomy, all the time. These are the people who will end up having depression medicines. Agar tamogun tumhare man mein adhik rahega, to depression hoga hi hoga. Aur ye ek badi ajeeb cheez maine dekhi yahan America mein, logon ke ghar bade sundar. Rajkot jab Surat mein ya Navsari mein rehte the na, to eko pankha pure ghar mein, pura khandan uske niche sota tha. मजे से सोता था. यहाँ सेंट्रली एयर कंडीशन घर है, सबका अपना अपना रूम, अपना अपना बेड है, तो भी पलटी अल्टी मारे चले है, नींद आवे कोई नहीं. और जिसे देखो डिप्रेशन, जिसे देखो डिप्रेशन. अमेरिका में सबसे ज्यादा अगर कोई दवाई बिक रही है तो वो डिप्रेशन की है, और दो नंबर पे है नींद की दवाई. नींद नहीं आती,
अब नींद क्यों नहीं आती? क्योंकि मन में जब रजोगुण अधिक होता है तो चिंता अधिक होती है, रजोगुण अधिक होगा तो क्लेश अधिक होता है। रजोगुणी मन क्या मालूम क्या करेगा? वो करेगा, अच्छा नौकरी तो एक हो गई, दूसरी कैसे हुए? कार का लोन तो हो गया, अब घर का भी चाहिए, 4 bedroom एटलीस्ट। अच्छा ये तो हो गया, वो कैसे होगा? वो सुबह नाश्ता खा रहा होगा तो सोचेगा, अच्छा रात को क्या खाऊंगा? भाई सुबह वाला तो खा ले पहले, सुबह के पोहे अभी खाए नहीं, रात क्या खाऊं उसका प्लानिंग पहले करेगा। कल कहाँ जाएंगे, क्या खाएंगे, क्या करेंगे? और मन में हमेशा स्मृतियां चलती रहती, उसने ये मुझे कहा। 50 साल, आज उम्र हो गई 70 की, 50 साल पहले स्कूल में गली में खेलते हुए किसी ने मुक्का मार दिया था, आज भी यहां बैठा याद करता है, इसने मुझे मुक्का मारा था। दोनों बुढ़ा गए, 70 के हो गए, मंदिर में मिल गए, जिगर भाई और घनश्याम भाई दोनों मिल गए आपस में। देखो, अरे घणू तू जहां पे? बोले हाँ। कैसे हो बच्चे, हो कहाँ रहते हो? नेपरविल में रहते हो। तुम कहाँ रहते हो? बोले हम तो यहीं रहते हैं पास में बिल्कुल। अच्छा और कैसे हो? कहते हाँ मैं वैसे तो ठीक हूँ, पर जो तूने मुक्का मारा था ना अभी तक दुखता है, भूलता ही नहीं है। It is not that their memory is sharp. The only thing is that they are so vengeful, tamasic person, they will never forget and they are always ready to take revenge from somebody. The rajoguna makes them angry and their tamaguna makes them prone to revenges. Sri Krishna kehte hai, प्रकृति के द्वारा क्रियमान कर्म होते हैं, जिसके अंतर जैसा गुण अधिक होता है उसके कर्म वैसे होंगे। सर्वशः आपके सर्व कर्म आपके गुणों के द्वारा प्रेरित होते हैं। अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता हम इति मन्यते, और अहंकार वश ये मूढ़ ये सोचता है ये कर्म मैंने किए, पर वास्तव में ये कर्म तो मन ने किए, बुद्धि ने किए, इंद्रियों ने किए, शरीर ने किए। और श्री कृष्ण कहते हैं, हे अर्जुन, ना तो ये शरीर है, ना तो ये इंद्रिय है, ना तो यह मन है, ना तो यह बुद्धि है, तू तो इससे भिन्न है, तुम तो आत्मस्वरूप हो। पर आत्मस्वरूप अपने आप को जानता नहीं है, इसलिए मन के जैसे गुण होते हैं वैसी प्रेरणाएं होती हैं, वो वैसे कर्म करता रहता है। और कर्म का सिद्धांत ये कहता है, आप जैसा कर्म करेंगे वैसा फल आपके पास आएगा ही, आप उससे बच नहीं सकते हो। मैं उदाहरण देती हूँ, आपने किसी को धोखा दिया, किसी को नहीं पता चला आपने धोखा दे दिया, किसी को पता नहीं चला, न सरकार को न उस बंदे को, आप पकड़े ही कभी नहीं गए, पर तुम्हारा अंतरात्मा तो जानता है ना तुमने ये काम किया। सो यू कैन हाइड योर बैड कर्म फ्रॉम एवरीबडी, बट कैन यू हाइड इट फ्रॉम योर ओन कॉन्शियंस? नो। सो व्हेन यू डू बैड इन दिस वर्ल्ड, एवरीथिंग इज मूविंग इन अ सर्क्युलर मोशन, समर फॉल विंटर स्प्रिंग समर फॉल विंटर सर्कल, राइट? इट्स अ सर्कल। अभी गर्मी चल रही है, अगस्त के बाद से ठंड शुरू, ऑटम शुरू आपका, नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी भर के सर्दी शुरू, फिर वापस स्प्रिंग टाइम, फिर वापस गर्मी, इसे साइकिल है, सर्कल है ये सारा। जब आप कुछ कर्म करते हैं तो आपने एक एनर्जी रिलीज की है, अब ये एनर्जी सर्कुलर घूमती है, वापस आपके ही पास आती है। Say, if you throw a ball on the ball will come back to you,
Right? The ball will come back to you. You throw it with the force, it comes back to you. So when you do a certain bad activity, the energy released in that will come back to you. And nobody can hide from that. So you can do a bad karma in all the camouflage and hiding it from everybody, but you are unable to hide it from your own self. And this self and this mind is connected with the macrocosmic mind. Hence nothing gets hidden from anybody and it comes back to you. Now what is the wall here? The time is the wall and your action is the ball. So you throw the ball on the time wall will get bumped back into you. समय है वो दीवार जिस पर आप अपने कर्म की गेंद को फेंकते हो और टप्पा खा के ये गेंद वापिस समय तुमको लौटा देता है. काल चक्र हम बोलते हैं ज्योतिष में. हम काल चक्र, काल लाइन में नहीं चल रहा, चक्र में है. सो हमारे द्वारा किए गए कर्म वापिस फल देने के लिए हमको उपस्थित हो जाते हैं. चूंकि हम कर्ता भाव से वो कर्म को कर रहे थे, कर्ता भाव से हम कर्म को कर रहे थे, इसलिए हमको उसका फल भी भोगना ही पड़ेगा. नो दिस, व्हेन आई एम अ डूअर ऑफ सर्टेन एक्शंस देन आई विल बी रिसीवर ऑफ द फ्रूट्स ऑफ दोज एक्शंस. That's the law. Law of Newton, gravity law, is applicable on everybody, whether you believe, you don't believe, you understand, you don't understand, right? So law of karma is applicable on each, every one of us who are sitting in this temple, and those who don't understand this, if you're a Jew or a Muslim or a Christian or a non-believer or a communist, still the law of karma is acting. And is functional and is applicable on everybody. That's why it is law. Deh, indriya, man, buddhi, mujh atma ke vahan hai. Vahan, samajhte ho? Vehicle. When you sit in a car, you can drive a car for say 120 kilometers per hour speed. You can go at 90 miles speed or 60 miles speed. You are sitting in the car, car is running, but so is the speed of you who is sitting in the car. If you are outside the car, you cannot go 90 miles per hour, you cannot go 45 miles per hour, you can't even go 30 miles per hour. But when you sit in the car, as fast the car can go, so is your speed. So when you sit in this car of body and mind, whatever mind and body will do, you get affected. Sharir car hai, man iska engine hai, buddhi iska meter hai. Ye example ko samjhiye aap. Ye sharir kya hai? Ek car hai. Haan? Car ke pahiye hain, tumhare do pair hain. कार के चार दरवाजे और पीछे एक बूट होता है और तुम्हारे इस शरीर रूपी कार में नौ खिड़कियां हैं, नौ दरवाजे हैं. दो आंख, दो कान, दो नास, एक मुख, एक यूरेथ्रा ओपनिंग, एक एनस ओपनिंग, गुदा, जननेन्द्री, और ये दो चार छः सात नौ द्वार हैं इस कार में. ईश्वर की कार है ना. आदमी की कार में पांच द्वार नहीं, चार हैं. इसमें नौ द्वार हैं. इसमें मन का इंजन है. Who runs this body? Your mind. Who brought this body here to the temple? Your mind. Mind is functioning. Who says now it is hungry, now it is tired, now it is sleepy, now it wants to go for a walk, now it wants to sit? It's the meter of your intellect. And you are the owner of this, the master of this car.
But you are not car. The engine is not you. The meter is not you. The car body is... See, we call car body, body and B-O-D-Y. B-O-D-Y, body. Same? Shareer, Indriya, Man or Buddhi, Shareer Rupi car, Man Rupi engine, Buddhi Rupi meter, or isme main baitha hoon. Par ye hai ke main apna aap bhul gaya hoon. Aise samjho driver ne samajh, idhe kitne, oh, pat se samajh gaye. Aukaat dikha di sabne. Jin jin ne haan kari na yun. See, I just, it could be lift. Lift, please. पर मैंने यूं किया वो फट से समझ गए अच्छा ये तो पीने वाली बात कर रहे ड्राइवर साहब जो हैं वो गाड़ी चला रहे हैं शोफर ड्रिवन कार है अगर मालिक सो गया पीछे तो उतने देर के लिए मालिक कौन हो गया ड्राइवर तुम तुम्हारा अपना स्वरूप भूल गए हो इसे हम कहते हैं आत्म अविवेक क्योंकि मैं मेरे अपने आप को भूल गया हूं तो ये जो मन है ये मन बुद्धि ने मिलके प्लानिंग बना ली कि अब तो गाड़ी को हम ही चलाते हैं और तुम्हें कुछ खबर ही नहीं मन बुद्धि और आत्मा के जुड़ने से बना जीव इंडिविजुअल सोल माइंड प्लस Atma is equal to individual soul, which you normally call in the general language I. I minus the mind is the pure Atman. Me plus mind is individual soul, or in Sanskrit we say Jivatma. Right? मैं इस शरीर इंद्रिय मन बुद्धि रूपी कार का मालिक हूं पर मैं अज्ञान में सोया पड़ा हूं और ये जो जीव क्या है मेरी ही रिफ्लेक्शन ये जीव को काबू मन ने किया है तो मन तमोगुणी तो कर्म वैसे मन रजोगुणी तो कर्म वैसे मन सत्वगुणी तो कर्म वैसे देखो जैसे ये मंदिर है यहां सब तरह के लोग आते हैं राइट जो आएगा रजोगुणी वो हर काम में जल्दी जल्दी करेगा पंडित जी जल्दी दर्शन कराओ पंडित जी जल्दी प्रसाद दो पंडित जी ये करो वो बेचारे पंडित की बैंड बजा देते मैं एक बार एक मंदिर में थी वो पंजाबियों का था वहां तो पंडित की वो दुर्गति थी मैं क्या बताऊं ओए पंटा प्रसाद छेती दे ओए पंटा मैंने कहा भाई कुछ तो रिस्पेक्ट कर लो आफ्टर ऑल पढ़ा लिखा विद्वान आचार्य ऐसे तो मत बोलो उसको कहते सुनता ही नहीं है तो अरे आचार्य गुरु विद्वान ब्राह्मण साधु के साथ कभी बदतमीजी नहीं करते लर्नर वाइस स्कॉलर A swami, a yogi, a guru, a sage. You never ever be disrespectful to them because when you be disrespectful to them, it is the biggest sin ever possible. Never do that. Be kind, gentle, humble and respectful to them. Always. Tamoguni hai, wo aake mandir mein na, wo baith hi jayega. Wo kahega, tu ja raha hai na, mera bhi prasad le aana. लंगर में सब खा रहे होंगे अच्छा वो मेरा भी थेपले दो पकड़ लिए ना मैं यहीं बैठा हूं मैं हिलना ही नहीं है ना और जो सत्वगुणी आएगा मंदिर में वो देखेगा अच्छा यहां गंदगी है चलो पहले इसको साफ कर लेते भगवान का घर है
इसको सफा कर लेते हैं, वो सुंदर फूल लेके आएगा, वो सुंदर फल लेकर के आएगा और वो बहुत अच्छे तरीके से प्रणाम करेगा, उसे कोई जल्दी नहीं। जब मंदिर तुम आ ही गए हो तो तुम्हारी दृष्टि भगवान पर होनी चाहिए, समय पर नहीं कि भागो घर वापस। वो थोड़ी देर बैठेगा, सुंदर से दर्शन करेगा, जो भी इष्ट है, राम हो, कृष्ण हो, देवी हो, हनुमान हो, जो भी इष्ट है, वो इष्ट के देव का मूर्ति का सुंदर दर्शन, चरण से लेकर शीश तक का दर्शन करेगा। सच्ची बात बोलूं तो अभी तो लोगों को मंदिर आने की भी समझ नहीं है। मंदिर कभी कभी सिर्फ रिश्तेदारों और दोस्तों को मिलने की जगह रह जाती है, पूजा प्रार्थना के लिए वो नहीं, वो वहां सब जल्दी जल्दी हो जाता है। मंदिर आए शांत आए, मंदिर आए मौन आए। घर से जब चले ना तभी चुप, फालतू की कोई बात नहीं, तेरी मेरी चुगली निंदा नहीं करे। यू नो व्हेन यू थिंक ऑफ गोइंग टू अ टेम्पल, बी क्वाइट, ऑब्जर्व साइलेंस राइट फ्रॉम योर होम एंड डू योर मंत्र जप इन योर माइंड। जो भी तुम्हारा मंत्र है वो मंत्र करते रहो, कोई बातचीत नहीं। और वहां जाए तो अच्छे से हाथ जोड़े, बहुत सुंदर तरीके से। देखो हम तो कितने लोगों को मिलते हैं, वो लोग किस तरीके से प्रणाम करते हैं, यहीं से समझ आ जाती है कि ये सात्विक है, तामसिक है कि राजसिक है। सत्वगुणी कोई होएगा तो उसकी आंखों में एक प्यार होता है, उसके देखने में प्यार होता है, उसके दिल में प्यार होता है, साष्टांग प्रणाम जमीन पे करता है, शीश पूरा अच्छे से धरती पर लगा के और फिर अच्छे से अपने सदगुरु का, संत का, आचार्य का, भगवान का अच्छे से दर्शन करता है। उसका मन शांत है इसलिए उसकी क्रियाएं भी शांत होती। जो रजोगुणी है ना वो भागा भागा आएगा, नमस्ते नमस्ते गुरु, नमस्ते नमस्ते, आग लग गई पड़ी इसके, क्या हो गया इसको, रजोगुणी है ना। यू यू, और फिर एक बात और कह दूं, संत महात्मा के जब मिले तो प्रणाम चरणों पे होता है, घुटने पे नहीं होता। पता नहीं घुटने में क्या ढूंढ रहे होते, व्हाट इज दिस, किस्मत फूटी ऐसे बंदे को मिले। घुटने को पकड़ते हैं,